السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم وقال أذم القائل المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم فتنة وفتنة أمة المال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. کانفرنس میں جس عنوان کے تحت کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنی ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کی توفیق سے مال کے فتنے کے سلسلے میں ہے. مال کا فتنہ قرآن کریم کی آیات میں اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جا بجا بیان کیا گیا ہے اور یہ اس بات کا سبق ہے, اس بات کا پیغام ہے کہ جب یہ فتنہ ہے تو اس کی فتنہ سامانی کیا ہے, اسے ہم جانیں اور اس فتنے سے کیسے ہم بچ سکتے ہیں, اپنے آپ کو اس فتنے سے بچانے کی کوشش کریں. اسی طرح سے یہ مال فتنہ ہے تو کس اعتبار سے فتنہ ہے, فتنہ ہونے کے کتنے پہلو ہیں, اسی طرح سے کیا یہ مال واقعی ہر وقت ہمیشہ ہر ایک کے حق میں فتنہ ہے, مطلق طور پر فتنہ ہے یا کچھ اور بھی استثنائی چیز ہے جس صورت میں یہ مال فتنہ نہیں رہتا بلکہ یہ رحمت بھی بنتا ہے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, باتیں بہت ساری ہیں. گفتگو موضوع کا جو حق ہے وقت طلب ہے, میں انشاءاللہ تبارک و تعالی مختصر وقت میں کچھ باتیں جو عرض کر سکتا ہوں کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو, آپ کو, سبھوں کو جو بھی یہ باتیں سن رہے ہیں, اللہ کے کلام کی آیات, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں, ان آیات اور احادیث سے عبرت اور سبق حاصل کرتے ہوئے اللہ عزوجل ہم سبوں کو اس مال کے فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اس فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ عزوجل اس مال کو ہمارے لیے نعمت بنا دے, اسے ہمارے لیے زحمت نہ بنائے, نقمت نہ بنائے, اسے اللہ تبارک و تعالی ہماری آزمائش کا اور ہمارے امتحان کا ذریعہ نہ بنائے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, قرآن کریم کی آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی گئی. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ, اچھی طرح سے جان لو یقیناً تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ, اور یقیناً اللہ تبارک و تعالی کے پاس بہت بڑا اجر و ثواب ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام میں بڑی صراحت سے کہتا ہے, تاکید سے کہتا ہے, اچھی طرح سے جان لو, علم ہو جانا چاہیے, معلوم رہنا چاہیے کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ ہے, تمہارے لیے آزمائش کا ذریعہ ہے, تمہیں امتحان میں ڈالنے کا ذریعہ ہے. اسے تمہارے ایمان کا, تمہارے عمل کا, تمہارے کردار کا, تمہارے حلال و حرام کا, تمہارے اللہ تبارک و تعالی کی رضا پر چلنے کی آزمائش ہے, تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہونے کی آزمائش ہے, تمہارے اپنے پیٹ میں, تمہارے اپنے بال بچوں کے پیٹ میں, تمہارے جسم میں دانا پانی, تمہارے سر کے اوپر چھت اور نیچے جو زمین کی سطح ہے اس میں کیا کچھ حلال ہے حرام ہے اس کی آزمائش ہے. تو یہ بڑا مسئلہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ساتھ ہی فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت بڑا اجر ہے, اللہ کے پاس اجر عظیم ہے اور تمہارے مال و اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے. دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا, مال اور اولاد بیٹے یہ دنیاوی زندگی کی زینت ہیں, دنیاوی زندگی کی رنگینیاں ہیں, آرائش ہیں, زیبائش ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراحت سے فرما دیا ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اور وہ بہت سارے نیکی کے کام, ایمان, تقوی, طہارت, عبادت, بندگی, اخلاص, سنت, ایسے ہی حلال, جائز, فضیلت کے کام,
मुस्तहबात, अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के छोटे बड़े तमाम काम, इन्हीं को बाकियातुस सालिहात कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ये नेकी के काम, ये बाकियात सालिहात, खैरुन इंद रब्बी का सवाबन, ये तुम्हारे रब के पास सवाब के एतबार से बहुत बेहतरीन चीज है। और ऐसे ही अमल यानी आरजू और तमन्ना जो तुम करते हो, जो तुम भावनाएं रखते हो, उम्मीदें लगाते हो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें इसका बेहतरीन अजर व सवाब अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ क़यामत के दिन उसके लिए बेहतरीन जरिया है, ये बाकियात सालिहात तुम्हारे लिए बेहतरीन जरिया है, सवाब के एतबार से भी और तुम्हारी आरजुओं और तमन्नाओं के एतबार से भी। मेरे भाइयों, अल्लाह के कलाम की आयतें इसके अलावा भी कई एक हैं। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस हवाले से बहुत सारी बातें बड़ी सराहत के साथ इरशाद फरमाई हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्ना लिकुल्ली उम्मतिन फितना व फितनतु उम्मतिल माल, याद रखो उम्मत के लोगों, हर उम्मत का कोई ना कोई फितना हुआ करता है। इससे पहले जितनी उम्मतें दुनिया में आई हैं सब के सब किसी न किसी फितने में थे, किसी न किसी आजमाइश में गिरफ्तार थे, यानी कोई ना कोई खास पहलू ऐसा हर उम्मत में रहा है जिसमें उस उम्मत के लोग गिरफ्तार हुए, उस उम्मत के लोग उसकी आजमाइश में पड़ गए, उस उम्मत के लोगों का इम्तिहान, उनकी इबादत, उनके आमाल, उनके हलाल और हराम, उनका तकवा, उनकी तहारत, उनकी सालेह जिंदगी, उनका अमन और अमान, ये सब का सब आजमाइश में पड़ गया। ऐसा हर उम्मत में रहा है। मेरी इस उम्मत का जो फितना है वो माल है। मेरी उम्मत सबसे ज्यादा माल में आजमाई जाएगी, माल के मसले में आजमाइश में पड़ेगी। माल ऐसा मसला होगा मेरी उम्मत के हक में कि मेरी उम्मत के लोग इसी में उलझ जाएगी, इसी माल के चक्कर में ऐसे न जाने कितने काम करने के लिए कदम बढ़ा देगी जिसमें उसके ईमान और अकाइद की आजमाइश हो जाएगी, उसके अमल और किरदार की आजमाइश हो जाएगी, उसके हलाल और हराम की आजमाइश हो जाएगी, वो अजीबो गरीब फितने की जद में चला जाएगा और सबसे ज्यादा माल ही के जरिए से वो फितनों में पड़ेगा। ये बात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमा दी। मेरे भाइयों, इस बात को हम याद रखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जा बजा ये बात समझाई है कि माल जो है ये महज जिंदगी गुजारने के लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक वसीला है, एक जरिया है, एक वदीअत है, यानी अल्लाह ताला ने दिया है। जिंदगी जब तक जी रहे हैं उसको कमाले हलाल रास्ते से और हलाल रास्ते में उसे खर्च कर लें, अल्लाह की रिजा से बाहर न निकलें, और जब दुनिया से जाएं तो ये माल आपका नहीं है, जिस अल्लाह ने दिया था ये माल उसी की तरफ वापस चला जाएगा। तो परमानेंट मिल्कियत किसी की नहीं होती। हम मालिक हैं फला चीज के, आप मालिक हैं फला चीज के, आपके पास फला प्रॉपर्टी है, आपके पास फला प्रॉपर्टी है, मेरे पास फला जायदाद है, ये बस एक वदीअत के तौर पर है, किसी को आप दे दें कि वो रखे रहे, इस्तेमाल करे, और उसके बाद जब वो पीरियड खत्म हो जाए तो वो वापस आपकी तरफ लौट आए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो लोग माल के पीछे पूरे तौर पर भागते हैं, उसी के पीछे हायमारी करते हैं, उसी के हुसूल के चक्कर में, अगर हराम है तब तो बहुत बड़ा मसला है, लेकिन हलाल रास्ते से भी कमाने के पीछे अगर इतना कोई भागता है कि मकसद जिंदगी को भूल जाता है, इबादत को फरामोश कर देता है, हलाल और हराम को फरामोश कर देता है, यह अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के साथ जिंदगी गुजारना हमारी जिंदगी का मकसद है, इस पर जर्ब पड़ती है हलाल कमाई की भी, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तो गुलामी है, ये तो बंदगी है माल की, ये तो गुलामी है माल की, ये तो गुलामी और बंदगी है दिरहम और दीनार की, सोने और चांदी की। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी ताबीर बयान करते हुए, आपने फरमाया तईस अब्दुल दीनार व तईस अब्दुल दिरहम व तईस अब्दुल खमीसा व तईस अब्दुल खमीला। अल्लाह के नबी ने फरमाया तईस वन तकस वैदा शी का फलन तकश। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन उतिया रजिया व इन लम युता सखित। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो तो दिरहम का बंदा है, वो दीनार का बंदा है, वो चादर का बंदा है, वो दुनिया की बहुत सारे मालो असबाब का बंदा है, अगर उसे मिलता है तो खुश रहता है, नहीं मिलता है तो नाराज हो जाता है। माल आए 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 तब तो खुशबाश है, बहुत मजे में है, चहकता बहकता दिखाई देता है, और क्या कहना उसकी जिंदगी का, लेकिन अगर कोई तकलीफ आई, कमी हो गई, कोई ना कोई तंगी हो गई, माल मिला नहीं मिला, कम मिला, तो फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया सख्त वो नाराज हो जाता है,
फिर उसके पास यही है कि मैं महरूम कर दिया गया, मुझे नहीं दिया गया, मुझसे छीन लिया गया। ये देखो फला के पास दौलत है, ये देखो अमेरिका अफ्रीका के पास दौलत है, वो तो कुफार हैं, वो यहूद नसारा हैं, वो फला है, इस तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं। अल्लाह के नबी रिसालाम ने फरमाया, अगर मादा ही मकसद बन जाए, हुसूल मालो जर ही मकसद बन जाए, तो ये तो गुलामी है उसकी, बंदगी है उसकी, दिरहम और दीनार की बंदगी है। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये माल महज एक जिंदगी गुजारने का अल्लाह तबारक तआला की तरफ से एक वदीयत किया हुआ एक इनाम है, जिसे हम इस्तेमाल करें और फिर उसे उतना ही इस्तेमाल करें, उतना ही कमाएं, उसी रास्ते से कमाएं जिससे अल्लाह तबारक तआला की नाराजगी का कोई मसला पेश ना आए, और फिर उसे हलाल और जायज रास्ते में ही खर्च करें। यह हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। यहां पर एक बात मैं और आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं, वो ये है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कि माल क्या वाकई फितना ही फितना है या माल नेमत भी हो सकता है? ये बात बहुत जानना जरूरी है, वरना कोई कह सकता है कि ये क्या बात हो गई कि फितना ही फितना है। मेरे भाइयों, फितने का मतलब ये है कि सबसे ज्यादा इसकी आजमाइश में मेरी उम्मत के लोग पड़ेंगे, लेकिन जो इस आजमाइश से अपने आप को बचा ले जाए, उन जाब्तों का ख्याल करके, उन उसूलों का ख्याल करके, उन तालीमात और हिदायात का ख्याल करके, उन पाबंदियों के दायरे में रह करके जो अल्लाह तबारक तआला ने अपनी किताब में लगाई है या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सुन्नत में लगाई है, तो ये माल नेमत है, ये माल इनाम है अल्लाह तबारक तआला की तरफ से। इस हवाले से एक दो बातें अर्ज करके मैं बात आगे बढ़ाता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आप जानते हैं, हदीस लंबी है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु को आपने ये बात फरमाई थी। उसमें जो बात खास बयान करने की है वो ये है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया था, निअमल मालु सालिहु लिल मरइस सालिह, निअमल मालु सालिहु लिल मरइस सालिह, बेहतरीन माल, अच्छा माल वो है जो नेक आदमी के पास मौजूद हो, तो माल भी साले हो और जो माल का मालिक है वो भी साले हो। अगर माल साले है और साहबे माल साले है, तब तो ये नेमत ही नेमत है, क्योंकि अल्लाह के नबी ने दोनों के साथ नेमा यानी बेहतरीन चीज है, अच्छी चीज है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस हवाले से वो प्रैक्टिकल नमूने भी अपने सामने रखें कि यही वो माल है जिसे अल्लाह तबारक तआला ने अपने बंदों को अता फरमाया, तो उस माल को उन्होंने अल्लाह की रिजा में खर्च किया। हजरत सहाबे किराम की सीरत हमारे सामने है, सिद्दीक अकबर की मिसाल ले लो, उमर फारूक आजम की मिसाल ले लो, हजरत उस्मान गनी की मिसाल ले लो, किस तरह से इन्होंने अपना पूरा का पूरा माल जो हलाल रास्ते से कमाया गया था अल्लाह की रिजा के लिए, अल्लाह के कलमे की सरबलंदी के लिए, इस्लाम की नशर वशात के लिए खर्च कर दिया, इस्लामी दावत को कुव्वत पहुंचाने के लिए कुर्बान कर दिया। सिद्दीक अकबर ने पूरा माल खर्च कर दिया। अल्लाह के नबी ने कहा, अपने बाल बच्चों के लिए क्या बचा कर आए हो, सब तो ले आए हो लगता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जवाब दिया, अब तैतु लहुम अल्लाह व रसूलहु, अल्लाह के नबी सब ले आया हूं, बाल बच्चों के लिए अल्लाह को छोड़ आया हूं और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ आया हूं। उमर फारूक आजम आधी दौलत लेकर के आ गए। ये सब वो माल है जो नेमत की मिसालों में सबसे पहले नंबर पर आता है। हजरत उस्मान गनी को अल्लाह के नबी रिसालतो सलाम ने क्या फरमाया, जब वो सोने के सिक्के भर के थैले में लेकर के आ गए और नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोदे मुबारक में ला करके उडेल दिया, अल्लाह के नबी उंगलियों से उठा उठा करके, उछाल उछाल करके खुश होने लगे और अल्लाह के नबी रिसालतो सलाम ने फरमाया, मा दर्रा उस्मान मा आमिल बादल यौम, उस्मान तुम्हारा कारनामा इतना अजीम है माल खर्च करने के हवाले से, तुम्हारा कारनामा इतना अजीम है कि अब आज के बाद से उस्मान जो करना चाहे करें, उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, कोई जरर नहीं पहुंचेगा। ये कारनामे हैं, तो ये मिसाल है उस माल की, जो माल नेमत है, वो माल जो इनाम है। और ऐसी बहुत सारी मिसालें अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत के हर तबके में, हर दौर में, हर जमाने में, आज भी, अब भी, इस वक्त भी मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह यहां मौजूद है हमारे भाई, इस तरजमीन के ऊपर मौजूद है,
धरती पर मौजूद हैं, आज भी उनके माल नेमत हैं, उनके माल अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इनाम हैं। तो याद रखो कि आजमाइश है, फितना है, लेकिन जो अपने आप को इस फितने से बचा करके इस माल को नेमत वाला माल बना ले, अल्लाह तबारक व तआला की इनाम का माल बना ले, यही पैगाम है इस उनवान का, यही पैगाम है इस उनवान का। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मैं आपके सामने ये बात भी अर्ज करना चाहता हूँ, इस बात को और अच्छी तरह से समझ लो। बहुत भागते हैं हम माल के पीछे, बहुत हायमारी करते हैं हमारे बहुत सारे भाई, कभी तो हराम भी सब तफरी खत्म कर देते हैं और कभी हलाल के पीछे भागते हैं, लेकिन इतना भागते हैं कि जिस मकसद बंदगी के लिए पैदा किए गए हैं उसे भी फरामोश कर देते हैं। समझो जरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस हमारे सामने है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, यकूल इब्नु आदम माली माली, आदम की औलाद कहती है मेरा माल, मेरा माल, मेरी प्रॉपर्टी, मेरी जायदाद, मेरा बैलेंस। आदम का बच्चा माल माल की बात हरदम करता है, वलैसा मिन मालिह इल्ला मा अकला फअफना वमा लबिसा फअबला वमा तसद्दका फअमदा वमा सिवाहु ज़ाहिबुन वतारिकुहु लिन्नास। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बार बार माल माल की बात करता, मेरा माल, मेरा माल। समझ ले अच्छे से, आदम का बच्चा हम समझ ले, आदम की औलाद समझ ले कि उसका असल माल कौन सा है। उसका असल माल वो है जो उसने खा लिया, खा करके उसे फुजला बना दिया, जो उसने पहन लिया, पहन करके उसने बोसीदा कर दिया, फाड़ दिया, खराब कर दिया, और जो उसने अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के लिए खर्च करके अपने लिए जखीरे आखिरत बना लिया, ये है उसका माल, जो दुनिया में खाया पिया, इस्तेमाल किया, खत्म हो गया, बस यही उसके इस्तेमाल में आया। अब मरने के बाद अल्लाह की रिजा के लिए जो भी माल उसने खर्च किया है, अल्लाह की राह में ज़कात फर्ज है, उसे तो देना ही है, जिसके ऊपर वाजिब है, उसके अलावा सदका है, खैरात है, अतिया है, इन्फाक है, जैसे भी खर्च करना है, मेरे भाइयों ये वो माल है जो हकीकत में आदम के बच्चे की प्रॉपर्टी है, जो आदम के बच्चे का सबसे बड़ा सरमाया है। इसलिए ये मसला समझ में आ जाना चाहिए कि माल हमारा क्या है, किसके पीछे भागें, किसे छोड़ें, इसे समझ लेना चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, एक बात याद रखें, माल के बारे में ये भी नजरिया जहन से निकल जाना चाहिए कि जिसके पास अल्लाह ने माल दे रखा है बड़ी फजीलत वाला है, वो देखो बड़ी दौलत वाला है, वो देखो बड़ी जायदाद वाला है, इसलिए वो बड़ा अल्लाह तबारक व तआला के यहां मुकर्रब है, अल्लाह के यहां बड़ी फजीलत वाला है, बड़ा दर्जा है उसका, बड़ा महबूब अल्लाह तबारक व तआला का, ये कोई पैमाना नहीं है मेरे भाइयों। मुजर्रद माल ये पैमाना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ माल वाला होना ये कोई पैमाना नहीं है कि अल्लाह ताला का महबूब बंदा है। अगर वो माल हलाल के रास्ते से आया है, फराइज वाजिबात को जाय किए बगैर आया है, अल्लाह के हलाल रास्ते में खर्च कर दिया गया है, इखलास के साथ खर्च किया गया है, तब तो ये माल वाकई मेरे भाइयों फजीलत का सबब है, वरना मुजर्रद माल, सिर्फ मालदार होना कोई फजीलत नहीं है। इस हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस हमें और आपको याद करनी चाहिए। मैं बस एक एक नुक्ता आगे बढ़ाना चाहता हूं मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी ने फरमाया था, इन्नल्लाह युअतिल माल मन युहिब व मन ला युहिब व इन्नहु युअतिल ईमान मन युहिब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला माल तो उसे भी देता है जिसे पसंद करता है, और उसे भी देता है जिसे पसंद नहीं करता। अल्लाह अपने महबूब को भी माल देता है, अल्लाह ताला अपने मबगूस को भी माल देता है, लेकिन ईमान अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ उसी को देता है जिसे अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करता है, जिससे मोहब्बत है उसे अल्लाह तबारक व तआला ईमान देता है, माल किसी को भी दे सकता है। इसलिए देखो दुनिया के अंदर बड़े बड़े मुलूक और शाहान आप देखेंगे, वो अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद से भी मेरे भाइयों बरगश्ता बड़े बड़े बादशाहों को हम जानते हैं जिनके पास ईमान नहीं लेकिन दौलत का अंबार। तो याद रखो, ये पैमाना याद रखना, अल्लाह की रिजा ये ईमान की दलील है, ईमान मिलना अल्लाह की रिजा की दलील है, दौलतमंद होना ये जरूरी नहीं है कि अल्लाह की रिजा हो, ये भी हो सकता है कि अल्लाह राजी हो करके दे, ये भी हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला नाराज हो करके दे रहा हो, रस्सी ढीली कर रहा हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी याद करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इज़ा रअयतल्लाह युअतिल अब्द अला मआसी फअलम अन्नहु इस्तिदराज। जान लो अच्छी तरह से, जब तुम देखो को अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे को अता कर रहा है, नवाज रहा है, दे रहा है,
जबकि वो गुनाहों पर गुनाह किए जा रहा है, गुनाहों में मुब्तला है, गुनाहों पर गुनाह किए जा रहा है, और अल्लाह उसे अता कर रहा है, दे रहा है, नमाज रहा है। फअलम अन्नहु इस्तिदराज, तो जान लो कि अल्लाह तबारक तआला की तरफ से इस्तिदराज है, रस्सी ढीली की जा रही है, मोहलत दी जा रही है उसे अल्लाह तबारक तआला की तरफ से। तो ये नुक्ता हमें और आपको ज़हन में रखना चाहिए। माल के फितने के हवाले से मैं एक और हदीस आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं, और ये बड़ी प्यारी बात है। हमारा, मेरा और आपका और तकरीबन कमोबेश सब लोगों का इल्ला माशाल्लाह माहौल क्या है मेरे भाइयों, हम सब माल की तरफ लपकते हैं, माल की लालच करते हैं, कैसे आ जाए कैसे आ जाए, इसके पीछे भागते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस, अल्लाह के नबी ने फरमाया, आदम का बच्चा दो चीजों को नापसंद करता है, आदम की औलाद दो चीजों को नापसंद करती है, एक तो मौत को नापसंद करती है, दूसरे माल की किल्लत को नापसंद करती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, वल मौत खैरुल लिल मुमिन मिनल फितना, जबकि मौत एक मोमिन के लिए इस दुनिया की आजमाइश से तो बेहतर है, एक मोमिन के लिए इस दुनिया की आजमाइश से मर जाना बेहतर है। और रही बात माल की किल्लत को जो नापसंद करता है, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, किल्लतुल माली किल्लतुल माली अकल्लुल हिसाब, आदम का बच्चा माल कम नहीं चाहता, ज्यादा चाहता है, और चाहता है, और चाहता है। ये हमारी और आपकी हालत है मेरे भाइयों, इल्ला माशाल्लाह। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, कम माल नहीं चाहता आदम का बच्चा, लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वह किल्लतुल माली अकल्लुल हिसाब, माल कम होना ये हिसाब में भी कम का जरिया है। जब माल कम है तो हिसाब भी कम होगा, जितना ज्यादा देंगे उतना हिसाब लेंगे, जितना ज्यादा नवाजेंगे उतना हिसाब लेंगे। जब माल कम है और जिंदगी कट चुकी है, तो अल्लाह तबारक तआला के यहां कल क़यामत के दिन हिसाब में भी कमी होगी, बहुत मामूली हिसाब में इंसान को छुटकारा मिल जाएगा। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की रोशनी में आइए मैं कुछ बातें आपके सामने इस हवाले से भी अर्ज कर दूं कि माल के फितने के सिलसिले में दो बातें हमें अर्ज करनी है कि माल का फितना किस किस चीज में होता है और उस फितने से बचेंगे कैसे, बिल्कुल शॉर्ट में, बिल्कुल मुख्तसर में। एक बात आप जान लें कि अगर माल के फितने से बचना चाहते हैं तो माल का फितना है क्या, वो दो चीजें हैं बस, और उसी से बचना, इस फितने से बचना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जो तिर्मिजी वगैरह की हसन दर्जे की रिवायत है, इसमें अल्लाह के नबी रिसालतो सलाम ने फरमाया था, पांच चीजों का जवाब देने से पहले किसी आदमी का कदम अल्लाह के सामने से हट नहीं सकेगा। उसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया था, दो सवाल किया जाएगा माल के बारे में, वह अन मालिही मिन अइन इक्तसबहु व फीमा अनफकहु, यह पूछा जाएगा कि आदम के बच्चे ने माल कहां से कमाया और कहां खर्च किया, इनकम का सोर्स क्या है, आमदनी का जरिया क्या है, और आमदनी का जरिया अगर हलाल है तो खर्च हराम में किया है कि हलाल में किया है, और आमदनी जरिया ही अगर हराम का है तो खर्च हलाल में भी किया हो तो कोई फायदा नहीं है। दोनों सवाल ये माल के हवाले से होंगे, बस इसी का जवाब तलाश कर लो, इसी के सिलसिले में अपने गिरेबान में झांक करके देख लो, कहां से कमाया है, कहां खर्च किया है। आमदनी का रास्ता हलाल का, अल्लाह की रिजा का होना चाहिए, और अल्लाह तबारक तआला की रिजा में अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के मुताबिक खर्च किया जाना चाहिए। यही दोनों फितने हैं। अगर आमदनी का रास्ता हराम तो फितने में पड़ गए, और अगर खर्च गलत जगह पर हुआ है तो भी फितने में पड़ गए। दोनों चीजें एक साथ में होनी चाहिए, आने का सोर्स भी हलाल का और जाने का सोर्स भी हलाल का होना चाहिए, जाने का रास्ता भी हलाल का होना चाहिए। यही दोनों फितने हैं। सारे माल के फितनों को इकट्ठा करके देख लो, सबका खुलासा दो अल्फाज में और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में बयान कर दिया गया। यही दो फितने हैं, आमदनी गलत, खर्च करने का रास्ता गलत। अगर बचना चाहते हो तो इसी दोनों पहलुओं से अपनी हिफाजत कर लो, बचा लो। आमदनी का रास्ता हलाल होना चाहिए और खर्च करने का रास्ता भी सही होना चाहिए। मेरे भाइयों, सबसे पहला जो फितना है माल के हवाले से, उसे आप सुन लें। सबसे बड़ा फितना यह है इस दौर में और तकरीबन हर दौर के अंदर इल्ला माशाल्लाह, कि माल को ही सारी बुलंदी का मेयार समझ लिया जाता है, सबसे ऊंची चीज बना लिया गया उसे। माल के मुकाबले में ना दीन की हैसियत है, ना तकवे की हैसियत है, ना इल्म की हैसियत है, ना मेरे भाइयों हलाल और हराम की पाबंदी की हैसियत है, ना माल के सामने दीनदारी की हैसियत है। माल का सबसे बड़ा फसाद यह है कि ये माल जो फितना है, इसे सबके ऊपर रख दिया जा रहा है।
ये सबसे खतरनाक फितना है। वो माल जिसको फितना कहा गया कुरान की आयतों में हदीसों में, उसे सबसे ज्यादा बुलंदी का मेयार करार दिया जाता है। ये कितने बड़े अफसोस की बात है मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, आपने फरमाया था ला बास बिल गिना लिमन इत्तका वस्सेहतु लिमन इत्तका खैरु मिनल गिना। हदीस के अल्फाज को देखो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, ये हमारा और आपका पैमाना होना चाहिए। माल सबसे ज्यादा ऊंची चीज नहीं है, माल हर बुलंदी का मेयार नहीं है। बुलंदी का मेयार दीन है, तकवा है, ईमान है, अल्लाह का खौफ है, खशियत है, इल्म है, अमल सालेह है, अल्लाह तबारक व तआला की दीन के अंदर बुलंदी का मेयार। माल हो कि ना हो ये कोई मेयार नहीं है, अगर माल है तो इन शर्तों के साथ होना चाहिए, तब वो फजीलत का काम है। तो माल के फितने के हवाले से सबसे खतरनाक मसला ये है कि इसके सामने फिर कोई चीज अहमियत की बाकी नहीं बचती है, न दीन, न ईमान, न अमल, न इल्म, तक्वा, कुछ भी नहीं। ये सबसे खतरनाक मसला है मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिस आदमी के पास अल्लाह का तकवा है, अगर उसके पास मालदारी है तो कोई हर्ज की बात नहीं है। अगर तकवा है और तकवे के साथ अल्लाह ने माल अता फरमाया है, तब तो लाबास कोई हर्ज की बात नहीं। अंदाज देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, यानी माल अगर है और तकवे के साथ है तो कोई हर्ज नहीं है माल का तुम्हारे पास आ जाना। यह है पैमाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तकवा पहले माल बाद में, माल के लिए तकवा शर्त, अगर तकवे के साथ माल है तो फिर कोई हर्ज की बात नहीं है। और अल्लाह के नबी ने फरमाया वस्सेहतु लिमन इत्तका खैरुम मिनल गिना। ये देखा आपने, हम माल को हम समझते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं तकवे के बाद माल से बढ़ करके तो, माल से बढ़ करके तो तकवा शियार के लिए सेहत की दौलत, सेहत की आफियत की नेमत है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों ये बात हमें अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए। आज दुनिया का क्या हाल है मेरे भाइयों, रायतुन्ना सकद जहबू इला मन इंदहु जहबू व मन ला इंदहु जहबू फअंधुन्ना सकद जहबू। किसी शायर ने कहा था, माहौल ऐसा बना हुआ है, मैं देखता हूँ, शायर कहता है कि मैं देखता हूँ कि लोग वहीं जा रहे हैं, वहीं जा रहे हैं जहाँ सोना है, वहीं जा रहे हैं जहाँ दिरहम है, वहीं जा रहे हैं जहाँ दीनार है, वहीं जा रहे हैं जहाँ दौलत है। जिसके पास दौलत नहीं लोग उससे कतरा रहे हैं, जिसके पास सोना नहीं, जिसके पास चांदी नहीं, जिसके पास माल और दौलत नहीं, लोग उससे किनारा कशी अख्तियार कर रहे हैं। ये सूरत हाल है, ये सूरत हाल है मेरे भाइयों। हजरत अली बिन अबी तालिब ने कहा था कि माल की कसरत इंसान के उयूब पर पर्दा डाल देती है, माल की कसरत इंसान के उयूब पर पर्दा डाल देती है। एक ऐसे आदमी को जो झूठा होता है, इसलिए उसकी बात को तस्लीम किया जाता है कि वो मालदार है, माल की कसरत है उसके बाद। और माल की किल्लत की वजह से एक नेक आदमी, दीनदार आदमी भी नाकाबिले एतबार बन जाता है, वो ज़हीन व फतीन और नेक होता है, अकलमंद होता है, लेकिन दुनिया वाले उसे नादान समझते हैं, अहमक समझते हैं। हजरत अली बिन अबी तालिब ने अपने अशआर के अंदर ये बात कही है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों तो ये बात जी वो गरीब सी है, मैं आपके सामने और मजीद ये अर्ज कर देना चाहता हूं। माल के फितनों में सबसे खतरनाक फितना ये है कि हम माल को कमाने के लिए सूद का रास्ता अख्तियार करें, रिश्वत का रास्ता अख्तियार करें, चोरी का रास्ता अख्तियार करें, डकैती का रास्ता अख्तियार करें, धोखा देकर के माल कमाएं, खयानत के जरिए से माल कमाएं, डांडियां मार करके, डांडियां मार करके, कमी बेशी करके नापतोल में हम माल कमाएं, झूठ बोल करके माल कमाएं, झूठी गवाही दे करके या झूठी गवाही ले करके माल कमाएं, झूठी कसमें खा करके माल कमाएं, ये जो आमदनी के रास्ते हैं, ये सारे के सारे रास्ते हराम रास्ते हैं। और यही माल का सबसे बड़ा फितना है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वलम यनकुसुल मिकयाल वल मीज़ान इल्ला उखिज़ु बिस्सिनीन व शिद्दतिल मऊनति व जौरि सुल्तानि अलैहिम। एक रिवायत के अल्फाज में अल्लाह के नबी ने फरमाया जो बस्ती भी, जो कौम भी नापतौल में कमी करेगी, नापतौल में कमी करेगी, दाढ़ियां मारेगी, खयानत करेगी, गबन करेगी, कागजात के अंदर खुर्द बुर्द करेगी, एक नंबर, दो नंबर, चार नंबर की तफरीक के बगैर माल हासिल करने की कोशिश करेगी, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उखिज़ु बिस्सिनीन व शिद्दतिल मऊना व जौरि सुल्तानि अलैहिम, इसकी सजा ये मिलेगी कि अल्लाह तबारक व तआला कहत साली का अजाब डाल देगा ऐसे ऐसे लोगों पर, ऐसी बस्ती पर अल्लाह तबारक व तआला खाने पीने की गिज़ा की किल्लत कर देगा, लोग दाने दाने को तरसेंगे, पानी के कतरों से भी महरूम
महरूम कर दिए जाएंगे। और आखिरी बात, इस फितने के अंदर नतीजा क्या होगा? माल को हराम तरीके से हासिल करने का, वक्त के हुकूमत का जुल्म, वक्त के हाकिम का जुल्म मुसल्लत हो जाएगा। जौरी सुल्तान अलैहिम, सुल्तान का जुल्म मुसल्लत हो जाएगा, उसकी जद में हो जाएगी वो कौम जो इन रास्तों से डांडियां मार के खयानत करके माल हासिल करने की कोशिश करेगी। मेरे भाइयों, क़यामत के दिन अल्लाह के नबी रिसालतो सलाम ने आगाह कर दिया, हम ताजिरों को, हम बिजनेस करने वालों को, हम धंधा पानी करने वालों को अल्लाह के नबी रिसालतो सलाम ने आगाह कर दिया। अल्लाह के नबी मदीने के उस मार्केट में गए, बाजार में, जहां पर कारोबारी लोग अपना कारोबार कर रहे थे। आप वहां पहुंचे, आपने फरमाया, या माशरत तुजार, ए ताजिरों की जमात, ए खरीदो फरोख्त करने वाले, ए बिजनेस करने वालों, सुनो। लोगों ने अल्लाह के नबी की आवाज सुनी तो लोगों ने अपने सर उठा करके अल्लाह के नबी की तरफ देखा। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ताजिरों की तवज्जो अपनी तरफ हासिल कर ली तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन तुजारा युबअसूना यौमल कियामति फुजारा इल्ला मन इत्तका व बर्रा व सदक। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी वजाहत से हमको आपको समझा दिया, ए माल कमाने वालों, ए दौलत हासिल करने वालों, ए रोजी रोटी के लिए दौड़ भाग करने वालों, अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह तबारक तआला हमें इन ताजिरों में से होने की तौफीक अता फरमाए और इन लोगों में से न होने की तौफीक अता फरमाए जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया। आप कहते हैं क़यामत के दिन ताजिरों को फाजिर बना करके उठाया जाएगा, बद अमल, बद किरदार, बद मुआमला बना करके उठाया जाएगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी फरमाते हैं क्यों? इसलिए कि उनके अंदर तीन खुसूसियात का फुकदान होगा, तीन चीजें बहुत जरूरी हैं, वो उनके यहां नहीं पाई जा रही होंगी, इसलिए ये फुजार, फासिक को फाजिर बना करके उठाए जाएंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इल्ला मन इत्तकल्लाह व बर्रा व सदका, सिवाय उन ताजिरों के, सिवाय उन कारोबारियों के जो अल्लाह का तकवा अख्तियार करें, जो अल्लाह से डरें और नेकी का मामला करें, वह सदक और अपने कारोबार में, लेन देन में सच्चाई का सबूत दें। यह सच्चाई की सिफत होनी चाहिए, यह अमानतदारी की सिफत होनी चाहिए, यह बिर और नेकी का मामला होना चाहिए, नुस और खैरखाही का मामला होना चाहिए और अल्लाह तबारक तआला का तकवा। कोई खुली छुपी डीलिंग गलत नहीं होनी चाहिए। याद रखो, अल्लाह तबारक तआला खलवत व जलवत सबको जानता है। हम लोगों के सामने खड़े होकर के मामला करें, उसे भी अल्लाह तबारक तआला देखता है। और हमारी तन्हाई की, रात के अंधेरों की और खलवतों के मामलात को भी अल्लाह तबारक तआला देखता है, उससे वाकिफ है। इन्नल्लाहा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर ला यअज़ुबु अन्हु मिस्क़ालु ज़र्रतिन फिल अर्ज़ि वला फिस्समा। एक जर्रा भी अल्लाह तबारक तआला से कहीं दुनिया के अंदर, जमीन के अंदर और कहीं आसमान के अंदर पोशीदा नहीं है, वो सब जानता है, उससे नहीं छुप सकता। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बहरीन का माल, दिरहम और दीनार लेकर के, वहां का टैक्स लेकर के हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना पहुंचे और फजर की नमाज से पहले आ गए, फजर की नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे थे, सहाबे किराम आपके साथ थे, फजर की नमाज से पहले सहाबा को पता चला कि अबू उबैदा इब्न जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु बहरीन का टैक्स लेकर के आ चुके हैं। मारे खुशी के उनके चेहरों पर, मेरे भाइयों, उनके चेहरों पर खुशी झिलमिला रही थी, खुशी मचल रही थी। सलाम फेरने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या बात है साथियों, मैं देख रहा हूं कि तुम्हारे चेहरे बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं, क्या मामला है? शायद पता चल गया है तुम्हें कि रात में अबू उबैदा इब्न जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु बहरीन का सोना चांदी, वहां का टैक्स, दिरहम और दीनार लेकर के आ गए हैं। सहाबा ने कहा, अजल या रसूल अल्लाह, हां हां अल्लाह के नबी, पता चल गया है, उम्मीद है, हमारी हालत नाजुक है, फाका भी हो रहा है, सुबह शाम बड़ी मुश्किल से कट रही है, उम्मीद है कि अब वो टैक्स आया है तो हमें भी अपनी जरूरत के लिए कुछ ना कुछ मिलेगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब शुरू व अम्मिलू, साथियों खुश हो जाओ, ये अल्लाह की रहमत है, नेमत है जो मिल रही है, अब शुरू, खुश हो जाओ, अम्मिलू अल्लाह तबारक तआला से अच्छी उम्मीद लगाओ। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, वो पैगाम है उन सहाबा ताबीन तबे ताबीन और पूरा सिलसिला उम्मत का, आज तक हमारे लिए पैगाम है, आने वाली नस्लों के लिए पैगाम है। याद रखो, अल्लाह के नबी ने फरमाया, फवल्लजी रफ्सी बियदिही लल फक्र अख्शा अलैकुम वलकिन्नी अख्शा अन तुबसत अलैकुम अद्दुनिया कमा बुसितत अला मन काना कब्लकुम फतनाफसूहा कमा तनाफसूहा फअहलक फतुहलिककुम कमा अहलकतहुम। अल्लाह के नबी ने फरमाया,
याद रखो साथियों, मुझे तुम्हारे बारे में यह डर नहीं है कि तुम फकीर होकर के मरोगे, मुहताजगी की वजह से मरोगे, खाना पानी नहीं मिलेगा इसलिए मरोगे, मुझे इसका डर नहीं है तुम्हारे बारे में। मुझे डर इस बात का है, इस बात का डर है कि जैसे पिछली उम्मतों पर दुनिया खोल दी गई थी, दुनिया के ध्यान खोल दिए गए थे, मालो दौलत का अंबार उलट दिया गया था और वो उसमें बड़ा बड़ी मुकाबला आराई करते रहे, मुकाबला उससे आगे बढ़ना, उससे आगे बढ़ना, वो उससे तनाफुस मुकाबला चलता रहा। मुझे डर है कि जैसे उनमें मुकाबला चला माल कमाने के सिलसिले में, ऐसे ही तुम भी माल के सिलसिले में मुकाबला आराई करोगे, तनाफुस करोगे, एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश करोगे। अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुम भागोगे माल के पीछे, हिलाकत की तरफ भागोगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुझे इसका डर है, इसका डर है, जैसे उन्होंने किया वैसे तुम करोगे और जो हशर उनका हुआ वही हशर तुम्हारा भी होगा, वो भी हिलाक हो गए इसी माल के पीछे भागने की वजह से और तुम भी वैसे ही भागोगे, तुम भी उसी के पीछे भाग भाग करके हिलाक हो जाओगे। तो ये पैगाम है मेरे भाइयों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह से दुआ करो, اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا, اے اللہ تبارک و تعالی ساری فکر ساری توجہ تو ہمارے ذہنوں میں ہماری دنیا کو نہ بنا دینا, ہمارا سارا علم ساری نالج اور ساری انرجی اللہ تبارک و تعالی دنیا کے پیچھے نہ لگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توحید کے ساتھ, تقوی کے ساتھ, اپنی رضا کے ساتھ, نبی کی سنت کے ساتھ, صحابہ کی سیرت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ ہم غریب فقیر رہے لیکن تیری توحید اور سنت پر دنیا سے جائیں, ہماری موت ہو تو ایمان کے ساتھ ہو, تقوی کے ساتھ ہو, غربت و فقر کے ساتھ دنیا سے لوگ گئے کوئی مسئلہ نہیں, آج بھی ان کا نام رحمت و برکت کے ساتھ لیا جا رہا ہے۔ اپنے اسلاف کی سیرت کا مطالعہ کر کے دیکھو۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو مال کے فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ عز و جل ہمیں اور آپ کو مال کے فتنوں سے, جدید دور کے فتنوں سے, اس دور میں مال کا فتنہ نئی شکل اختیار کر چکا ہے, آن لائن کے بہت سارے مسائل ہیں, سود کے بہت سارے مجہول مسائل ہیں, ہم اس کی زد میں آ جاتے ہیں۔ اللہ اس حوالے سے بچنا ہے ہمیں تو احتیاط کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ورع کا راستہ, زہد کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔